लोग पहुंच चुके हैं रेलवे स्टेशन में और ये मैं पहली बार बैठूंगी ट्रेन में। उससे पहले उठ गई थी। रहना ये ना हो छूट जाए जहाँ जाने ट्रेन पर जाने निकाल रहे हैं और यहाँ पे मेरी दोनों माता जी है और वहाँ पे हनुमान जी और वहाँ पे गणेश जी। दीदी मुझे लगा आ तो रही है, नहीं आ रही ये दीदी ट्रेन का वेट करते हुए हेलो कर दीजिए।
से लोग निकल रहे हैं। से आए ना आए दोबारा अभी कोटा 12 तो नहीं है, कोटा 12 राजस्थान कोटा 12। हाँ फ्रेंड्स, हम लोग हर की पौड़ी पहुंच चुके हैं। बस यहाँ से पुल पार करना है। गंगा जी हमें पुल पार करना है। फ्रेंड्स, अभी हम लोग भगवान जी को नहला रहे हैं। ब्लॉग नहीं बना पाई। अभी हम लोग बस से जा रहे हैं। आप लोगों से पहुंच चुके हैं और कल है नवरात्र, तो कल हमारे यहाँ होता है जागरण। और अभी आज के लिए बस इतना ही। आई होप आप लोगों को आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। सो डू लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। बाय।